हेलो एवरीवन, नेक्स्ट हम करेंगे नेक्स्ट सेक्शन सॉल्व। तो नेक्स्ट सेक्शन है अकाउंटेंसी एंड बुककीपिंग। क्वेश्चन नंबर 31, कॉपीराइट इज एन, कॉपीराइट क्या होता है? एसेट होता है। तो राइट आंसर इज ए पार्ट। इफ देयर इज ए पॉजिटिव बैलेंस इन डेबिट साइड ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देन व्हाट डज इट इंडिकेट? इट इंडिकेट्स नेट लॉस। तो इसका सही आंसर होता है डी पार्ट। डैश रेफर्स टू एनी थिंग दैट हैज़ एन इकोनॉमिक वैल्यू अटैच टू इट। तो एसेट रेफर्स टू, यहाँ पे एसेट आएगा ए, एसेट। क्लासिफिकेशन अंडर सोशल अकाउंटिंग इंक्लूड एसेट लाइबिलिटीज डेबिट पोजिशन। तो यहाँ पे आएगा इनकम प्रोडक्ट एक्सपेंडिचर सी। लॉस ड्यू टू फायर इन फैक्ट्री इज रिकॉर्डेड इन दी डैश प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट। विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट? 36, इसका है एसेट इक्वल टू लाइबिलिटी प्लस इक्विटी। तो सी इसका जो है वो राइट आंसर है। 37, अनप्रेजेंटेड चेक इज ऑल्सो कॉमनली नोन एज डैश, आउटस्टैंडिंग चेक बोलते हैं इसको। How frequently is the trial balance prepared? End of financial year. What is the meaning of incidence of tax? 39. Who will bear the burden of tax is the right answer. If the asset of business is rupees 2 lakh and equity is rupees 50,000, then what will be the liability? So, ye aayega 1,50,000, सी पार्ट। इन बैंक स्टेटमेंट कैश डिपॉजिटेड इज शोन एज क्रेडिट। इन बैंक स्टेटमेंट कैश डिपॉजिटेड इज शोन एज क्रेडिट। व्हेन ए कंपनी रेजेस मनी फ्रॉम पब्लिक फॉर द फर्स्ट टाइम इट इज नोन एज इनिशियल पब्लिक ऑफर, बी पार्ट। नेक्स्ट, व्हाट इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑडिट? To express true and fair opinion on financial statement, the right answer is B part. Dash is a documentary evidence of a transaction done. Index. What is the main goal of financial management? Maximize shareholders' wealth, D part. On which of the following income direct tax is not applicable? Business income. GST was implemented on, this is the easy question, 1st July 2017. ये question पहले भी एक दो exam में JKSSB ने पूछा है। 48, when audit is undertaken to check the financial controls and irregularities in the organization, it is which type of audit? C, internal audit. Next, 49, in the absence of any profit sharing ratio, how is the profit divided equally amongst all partners? A part is the right answer. In double entry bookkeeping system, recording a transaction and giving it debit and credit entry, C part. 51, decreasing value in tangible asset due to the normal wear and tear is known as 51. Depreciation. This is also related, this question is also related with the economy. ठीक है, wear and tear जो होता है machineries में, वो हम अगर आप macro economics पढ़ी है 12th class की अगर आपने, तो ये depreciation बोलते हैं। This is the easy one question, ठीक है, D part, बहुत easy है। Next, in ledger book which account are maintained? 52, C, real, personal and nominal. 53, P and Q are two partners sharing profit and losses in 3:2 ratio. They admit Y as a new partner with 1/5 share. What will be the new profit sharing ratio? 53, B. ठीक है, B answer आएगा इसका, 5:8:5. Ledger account is prepared with the help of, सी पार्ट है इसका, जर्नल्स, राइट। नेक्स्ट, 55,
If the opening capital of rupees 80,000 and closing capital is rupees 1 lakh, then what is the amount of profit or loss? तो प्रॉफिट होगा 20,000 का सी पार्ट. इन केस ऑफ एन ओवरचार्ज विच ऑफ द फॉलोइंग डॉक्यूमेंट इज इशूड 56 का होगा क्रेडिट नोट बी पार्ट. 57 ट्रायल बैलेंस हेल्प्स टू चेक द एक्यूरेसी ऑफ द लेजर तो बी पार्ट. द टर्म सोशल अकाउंटिंग वॉज फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड बाय जे आर हिग्स बी पार्ट. FPFMS was earlier known as Central Plan Scheme Monitoring System B. Expense incurred to start a business is a fictitious asset A part. तो ये थी आपकी accountancy की section. General English की हमने complete कर ली है. उसके बाद next आपकी section statistics की है, ठीक है. तो अब हम कर लेते हैं स्टैटिक्स की सेक्शन. ये छोटी सेक्शन थी, इसमें 10 ही क्वेश्चन पूछे गए थे और अकाउंटेंसी के आपको 30 क्वेश्चन पूछे जाने थे, ठीक है. 71 विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एग्जांपल ऑफ प्राइमरी डाटा. ए पब्लिक ओपिनियन पोल ऑन हु शुड बी द नेक्स्ट प्रेजिडेंट, इसका आंसर आना था, ठीक है. द प्रेजेंट पॉपुलेशन ऑफ ए कंट्री इन लैक्स इन द ईयर्स 2025 is estimated to be 170 and the population in 2020 was 140, then find the approximate growth rate from 2022 to 2025. 72 ka A part answer tha iska. Which of the following is not an example of published data? 73 ka B part answer tha, diaries. Ram and Shyam toss three unbiased tiles simultaneously. Shyam wins if he gets at least two tiles. Find the probability that Shyam wins. 74 इसका आपका आंसर आना था 2/3. 75 इन ए फ्रीक्वेंट डिस्ट्रीब्यूशन. नेक्स्ट क्वेश्चन है 75 इन ए फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन द मीडियन एंड मीन इज 12 एंड 13, फाइंड द मोड. दिस इज आल्सो इजी वन क्वेश्चन. तो इसका मोड आना था 10, तो सॉरी ये 10 है, इसका मोड आना था 10, तो ए पार्ट जो है वो इसका राइट आंसर बनेगा 75 का. नेक्स्ट क्वेश्चन है इन इंडिया अराउंड 17,25,980 पीपल विल डाई फ्रॉम डेंगू इन 2022. द पॉपुलेशन ऑफ इंडिया इन 2022 इज इतनी, फाइंड द मॉर्टेलिटी रेट पर 1000. 76 तो इसका सही आंसर बनना था 1.28 बी पार्ट. दिस इज बी पार्ट, ठीक है. दिस इज बी पार्ट, ये बी पार्ट है बी, ठीक है बी. नेक्स्ट है 77 इफ फॉर एनी टू एट्रीब्यूट्स ए एंड बी दिस इज देन द एट्रीब्यूट 77 का आंसर सही था बी. 78 विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स नंबर. दिस इज ऑल्सो आप यू कैन सॉल्व दिस फ्रॉम इकॉनमी, राइट. तो 78 का यहाँ पे आंसर था एन इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट इन फिजिकल डिफेक्ट. 8 डी इसका सही आंसर है. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए टाइप ऑफ क्वेश्चनरी. तो ये था नॉर्मल डिस्गाइज्ड क्वेश्चनरी डी. फाइंड द मीडियन ऑफ द फॉलोइंग डाटा. दिस इज आल्सो इजी वन क्वेश्चन एंड दिस आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज 22. दिस इज सी पार्ट, राइट. ये थी आपकी स्टैटिक्स की सेक्शन और अब लास्ट सेक्शन आपके पास सिर्फ बचती है हमारी मैथमेटिक्स की. तो मैथमेटिक्स की सेक्शन में आपको बता देता हूँ, एक्चुअल में यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर 81 है, द सम ऑफ टू नंबर्स इज 18. तो फर्स्ट नंबर क्या होगा, x होगा, दूसरा नंबर होगा 18 माइनस एक्स. तो 1/x प्लस 1/18 माइनस एक्स इज इक्वल टू 1/4. उसको सिंप्लीफाई करके आंसर हमारा आता है, ठीक है, इस आंसर आता था 12 और 6 दो नंबर आएंगे. तो ए पार्ट इज द राइट आंसर. फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ एम द सेमेट्री. तो ये क्वेश्चन 10th क्लास का लीनियर इक्वेशन चैप्टर जो है वहाँ से क्वेश्चन निकल जाता है, जहाँ पे नो सॉल्यूशन, यूनिक सॉल्यूशन और इन्फिनेटली मैनी सॉल्यूशन, तीन फार्मूले जो क्रॉस प्रोडक्ट वाला होता है आपका, क्रॉस प्रोडक्ट वाली एक्सरसाइज है जो 10th क्लास का लीनियर क्वेश्चन वाला चैप्टर 3rd, ठीक है. तो इसमें
अगर वो 1/6 आती है ना, C1/C2 1/6 आ जाता है तो फिर वो इक्वल हो जाते A1/A2, B1/B2 इक्वल टू C1/C2, बट इक्वल नहीं होने चाहिए। तो इसका सही आंसर 82 का सी पार्ट माना गया है। बट ये एक्चुअली m ≠ 6 m ≠ d भी हो सकता है, c भी हो सकता है। जिसका d होगा उसका भी सही माना जाएगा, जिसका c होगा उसका भी सही माना जाएगा, राइट। तो आपका इसका आंसर सी हो भी होगा और डी भी होगा, क्योंकि दोनों सेम है। 83 ये थोड़ा लंबा क्वेश्चन है एक्चुअल में, 10th क्लास के बेसिस पे दो दो पॉइंट वाला है, ठीक है। दो दो पॉइंट वाला अगर 10th क्लास के बेसिस पे निकालो तो दो दो पॉइंट वाला है, लेकिन ये तीन तीन पॉइंट वाला है। तो ये 12th क्लास के वेक्टर वाला फार्मूला यहाँ पे यूज़ करके इसका आंसर आना था, तो इसका आंसर 2 आना है, ठीक है। पर फिर प्रॉब्लम है, ए भी आंसर है 2 है और सी भी आंसर 2 है, तो इसका आंसर आइदर ए भी ठीक हो जाएगा और सी भी ठीक हो जाएगा। अगर JKSS भी नहीं मानेगी तो आपको इसकी रिप्रेजेंटेशन भेजनी पड़ेगी, ठीक है, कि ये दो दो ऑप्शन सेम आ रहे हैं। तो कम से कम पूरे पेपर में 3-4 क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके दो दो आंसर सेम आ रहे हैं, तो आपको JKSS को रिप्रेजेंटेशन भेजनी पड़ेगी। 84 वाला क्वेश्चन जो है बड़ा इजी है, ठीक है। सबको पता है कि अमाउंट का फार्मूला होता है प्रिंसिपल 1 + rate / 100 और इधर होता है टाइम। फिर कंपाउंड इंटरेस्ट किसके बराबर होता है, कंपाउंड इंटरेस्ट होता है प्रिंसिपल माइनस अमाउंट। तो आपका आंसर वहाँ पे आना था, लास्ट में बच के आंसर आ रहा था आपका 252। तो यहाँ पे 252 जो है वो सी पार्ट आंसर था आपका, ठीक है। तो ये भी हो जाता क्वेश्चन 8th क्लास से है, आसान है 252। 85 इफ एक्स एंड वाई आर टू सेट्स एंड एक्स यूनियन वाई इक्वल टू एक्स इंटरसेक्शन वाई। देखिए यहाँ पे एक्स अगर हो गया नल सेट, अगर नल सेट होगा तो फिर यूनियन इक्वल नहीं आएगी। 85 का आपका आएगा एक्स इज इक्वल टू वाई, एक्स शुड बी इक्वल टू वाई, सी पार्ट इसका आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला जो है इसका आपको वेक्टर, ये भी वेक्टर से है, 12th क्लास से निकलेगा ये, तो सी ऑप्शन इसका आना है आंसर, सी ऑप्शन, ठीक है। 3 + √6 + √5 यहाँ पे आपका आंसर आएगा 7.8। ये भी इजी वन क्वेश्चन है और यहाँ पे आपका आंसर आएगा 88 वाले में आपका आंसर आएगा ए पार्ट, ठीक है। 88 में ए पार्ट आएगा, इसको आपने एल हॉस्पिटल रूल लगाना है और इसका आंसर आएगा 1। यहाँ पे सी पार्ट आंसर आएगा इसका 8P8। तो इसी के साथ आपके सारे क्वेश्चन जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, पूरा पेपर आपको मैंने एनालाइज करके दिखा दिया है, ठीक है। तो पेपर मॉडरेट लेवल का है, ना डिफ़िकल्ट है इतना और ना ही इजी है, ठीक है। तो नेक्स्ट कट ऑफ की वीडियो जो है वो अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।